ये पक्षी बदबू मारता है और इसके बच्चे डायनासोर जैसे होते हैं। ये है हुआत्सिन, दुनिया का सबसे अजीब पक्षी। इसे लोग कहते हैं स्टिंक बर्ड क्योंकि इसके शरीर से गोबर जैसी बदबू आती है। लेकिन असली ट्विस्ट, इसके बच्चों के पंखों में नाखून होते हैं। हाँ, बिल्कुल डायनासोर जैसे। जब खतरा आता है तो ये बच्चे पेड़ से नीचे कूद जाते हैं, फिर उन्हीं नाखूनों से वापस चढ़ जाते हैं। वैज्ञानिक मानते हैं कि ये पक्षी आज भी प्रागैतिहासिक दौर की झलक दिखाता है। शायद डायनासोर पूरी तरह कभी गए ही नहीं। ऐसे ही एनिमल फैक्ट्स के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए।